तो हेलो गाइस, स्वागत है मेरे व्लॉग में। मेरी बहुत टूट गई होती है तो फिर मैं इसे सुधरवाने चल देता हूँ अपनी बाइक से, स्प्लेंडर से। तो फिर मेरे साथ आजकल अमन चल देते हैं मेरे साथ बैठ कर बाइक पे। तो फिर हम पहुंच जाते हैं बिजनौर में। बिजनौर में पहुंचने के बाद थोड़ी दूर बाद हम पहुंच जाते हैं जहाँ पर बोझ सुधरती है। तो फिर मैं अपनी बोझ इन्हें भैया को दे देता हूँ, ये भैया बोझ भी सुधार देते हैं। तो फिर हम पैसे वैसे देकर हम आने लग जाते हैं घर के लिए। तो हम आ जाते हैं आधे बिजनौर में। बिजनौर में आने के बाद हम आने लग जाते हैं गाँव में। रात भी हो गई होती है तो ये अपने घर चले जाते हैं दोनों। तो मैं अपने घर आ जाता हूँ। तो मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में गाइस।